वाह, ये देखो हाथी कितना क्यूट है। देखो हाथी कितना अच्छा है। बाप रे, इनका बच्चा भी है। देखो इधर एक बच्चा है। चलो देखते हैं कितने कैसे चलता है हाथी। चलो पहले बच्चे को चल कर देखो। ये कैसे जा रहा है। ये देखो इसकी माँ को भी छोड़ते हैं हम। अरे अरे ये तो खा रहे हैं। देखो ये देखो। चलो ये देखो। देखो कितनी से। देखो इसमें बॉल नहीं। देखो एक ऐसा क्या कर रहे हैं हाथी। ये देखो क्या है। तो हॉर्स है। कितना अच्छा है। देखो ये कैसे करता है। देखो वाह, फिर से देखेंगे। चलो ये देखो कितना क्यूट है। चलो अपने बच्चे के पास। ये देखो उन हाथीबो को भी हम अपनी माँ के पास भेजते हैं। चलो रहे उनकी बच्चे और माँ हाथी के बच्चे। ये देखो ये तो हर्ष है। चलो हम हर्ष को भी छोड़ते हैं जंगल में। ये देखो यहाँ पर जंगल है। चलो ये देखो कैसे जा रहे हैं। कितना क्यूट है ना। बाप रे, तो डायनासोर है। डायनासोर के भी हम छोड़ दे के आते हैं। चलो बाप रे, क्या है। ये तो डॉगी है। कितना क्यूट है। देखो डॉगी। चलो डॉगी को हम कैसे चाल करते हैं। देखो और डॉगी नाचता भी है। ये देखो कैसे नाच रहा है। अरे कैसे कर रहा है। देखो चलो चलो बस की करो, बस करो। चलो इन्हें छोड़ते। अरे यहाँ देखो क्या क्या है। ये देखो कितने बॉल है। देखो बच्चे कैसे खेल रहे हैं बॉल में। ये देखो रैबिट है। रैबिट भी खेलने के लिए बच्चे के साथ आया है बॉल से। देखो कैसे हंस रहा है। देखो बच्चे कैसे कितने अच्छे हैं। देखो कैसे खेल रहे हैं। देखो देखो बच्चे कैसे खेल रहे हैं। अरे यहाँ तो क्या है। तो गन है। चलो गन को देखते हैं। चलो देखो हम बॉल को मारते हैं गन से। देखो बॉल कैसे चल रहा है। देखो गन से बॉल कैसे चलता है। देखो बाप रे, यहाँ तो देखो कितनी अच्छी कार है। देखो वहाँ पर। चलो हम कार को बॉल में छोड़ देते हैं। चलो ये देखो कार तो बॉल में चल गई। देखो कैसे कर रहे हैं। देखो कार। देखो बच्चे तो डर गए। बच्चों को हम बाहर निकालते हैं। उनके घर छोड़ देते हैं बच्चों को। चलो गाड़ी में बिठाकर। ये देखो बच्चे बैठ गए गाड़ी में। चलो उनके घर में लेकर जाते हैं। चलो ये देखो उनका घर आ गया। ये देखो उनकी छोटी बहन। चलो उनके पास छोड़ देते हैं पिंकी को। ये देखो बच्चे दोनों। चलो और हम बॉल खरीदने के लिए एक गाड़ी वाले भैया को लेकर जाते हैं। बॉल खरीद कर लाते हैं पिंकी के लिए। चलो चलो हम बॉल भर के गाड़ी में लाते हैं। चलो देखो कितने बलून बॉल है। देखो वहाँ पर।
देखो वहाँ पर कार भी फंस गई है। चलो कार को हम बाहर निकालते हैं। देखो कार को हम बाहर निकाल दिया।